धरती पर पाए जाने वाले 3 सबसे प्यारे और ऐसे अद्भुत कुत्ते जिनकी क्यूटनेस देख आपको इनसे प्यार हो जाएगा। नंबर 1, माल्टीज डॉग। खूबसूरत नस्ल के कुत्ते छोटे तो होते हैं पर काफी प्यारे भी। इनके लंबे और घने बाल इनकी खूबसूरती को बढ़ाने में चार चांद लगा देते हैं, पर इनके पालने के शौकीन लोग अपने हिसाब से इनका अलग अलग हेयर स्टाइल रखते हैं, जिससे तो ये और भी प्यारे नजर आते हैं। नंबर 2, पोमेरियन डॉग। गोलू मोलू से कुत्ते सच में काफी प्यारे होते हैं। इनकी चुलबुली हरकतों को देख किसी को भी इनसे प्यार हो जाएगा। इन कुत्तों को अपने मालिक के साथ खेलना काफी पसंद होता है। खेलते वक्त ये कुत्ते और भी प्यारे लगते हैं। नंबर 3, शिबा इनु। स्माइल डॉग के नाम से मशहूर ये कुत्ता जापान का सबसे पॉपुलर